देशबंधु जदि मुखिया निजे निजर क्षमता को अन्य जनक हाथ में टेकी देबे, जो व्यक्ति राजनीतिर र जानी नाही, राजनीति को मैथमेटिक्स बोली भावुची, ताले दलर विपर्जय हेबनी तो आउ कहार विपर्जय हेबो। स्वीप करिवो बीजेडी एटा 90 to 95% स्ट्राइक रेट हबो। अन्य जगह जदि 80 to 85% हेछि एटा बीजेडी रो गड 90-95% स्ट्राइक रेट हबो। जाजपुर, जगत सिंहपुर, केंद्रापड़ा, बालेश्वर, मयूरभंज रो तो जिला परिषद इलेक्शन रे बोधे 55 सीट रु 54 बीजेडी जितला जिला परिषद, ओनली गोटे सीट किए जितले। स्वीप करिवो बहुत लोग आछंती, बहुत नेता माने आछंती, भल कथा। ओडिसा रे आसिकी सेमाने जदि माननीय मुख्यमंत्री के असम्मान करिवे ताले ओडिसावासी तांको उचित जवाब दे। मो ऊपर देला किछि असुविधा नहीं, मु बहुत खुशी होछि मु बहुत खुशी होछि। मोर परिचय ओडिसावासी पाखरे ए जने काम करिवा लोग मते जदि गाली देबे ये करिवे ठीक अछि, ओडिसावासी बुझिवे। को पिला 5T स्कूल रे बेनिफिट पाइछंती, ब्लैक बोर्ड रे डिजिटल बोर्ड रे पाठ पढिछंती, बीएसके रे के बेनिफिट पाइछंती, लक्ष्मी योजना एते स्पीडली करागला से बेनिफिट से माने सब जानिछंती। ये सब 5T रे हेछि माननीय मुख्यमंत्री निर्देश रे। जदि मते गाली देबे लोक माने बुझिवे। एटा 2019 टर्म रे जो भली भाव रे काम कराय छी, May 29, 2019 रे आम प्रिय मुख्यमंत्री शपथ ग्रहण कले, से दिन 5T घोषणा कले तांकर मंत्रिमंडल रे। आसंता काली अछि May 29 घोषणा करथिले। घोषणा करिकि से समय रु पूरा जो भली स्पीड रे कराय छी काम सब। मझिरे कोविड दसतिला, ओडिशा सबुटु भल भाव रे मैनेज कले, मुकाबला कले कोविड के। बहुत लोग बंचेबारे सक्षम हेले और ओडिशा रे कहा ऊपर टंका दबाक पड़ला नहीं। प्राय 80-90% लोगों को मांगना चिकित्सा देले ओडिशा सरकार। ये सब लोकंकर हृदय को छुईछि। और आपण देखंतु ऐतिहासिक स्थल सबरा रूपांतरीकरण, स्कूल रे रूपांतरीकरण, हॉस्पिटल रे आमा हॉस्पिटल रूपांतरीकरण, बीएसके कार्ड, नुआ वो स्कॉलरशिप, ये सब पूरा अलग लेवल रे अछि। गवर्नेंस प्लस मो सरकार गवर्नेंस सिस्टम लोकंकर फीडबैक नबा। आपण लोकंकर जदि फीडबैक नेबे, न्यूट्रली फीडबैक नेबे, आरटीओ ऑफिस ऊपर, सब रजिस्ट्रार ऑफिस ऊपर, तहसील ऑफिस ऊपर से माने केमिति रेटिंग करछंती से ऑफिस को, सेतिर जणा पड़िबो सरकार कोठी अछि। वेरी गुड करछंती, गुड करछंती, एवरेज करछंती। यू नो द पल्स ऑफ पीपल। किंतु आज देशबंधु पांड्यान बाबूंक जन्मदिन रे जणे हेले भी बिजु जनता दलर वरिष्ठ नेता, कनिष्ठ वरिष्ठ जे भी जो माने ए वर्षक तले लंबा लाइन लगौथले बीके पांड्यान को सहित फोटो उठेबा पाई। आपण संजय दास वर्मा कथा कहतु, डॉक्टर अरुण साहू कथा कहतु, कि देवी मिश्रा कथा कहतु, अतनु सब्यसाची नायक कथा कहतु, कि प्रणव प्रकाश दास कथा कहतु, जहा जो नेता कथा कहतु, प्रफुल्ल गड़े कथा भी कहतु, समस्त देशबंधु लंबा लाइन लगौथले बीके पांड्यान सहित फोटोटी उठेबा पाई। किंतु वर्षक भितर जेहेतु दल क्षमतार चलीगला, वर्षक भितर बीके पांड्यान को छाई देखा चाहूना, मुह देखा चाहूना बिजु जनता दल नेता माने। तार कारण कौन देश बंधु? तार कारण है बिजु जनता दल ए क्षमतार ना। बीके पांड्यान कहार किछि अनिष्ट करि परिबे नाही, कहार किछि क्षति करि परिबे नाही। यदि दल बाहर को आसंती ताले विरोधर सम्मुखीन हेबे। एक कथा मध्य होइछे विगत दिन रे वाकफ बिल समर्थन प्रसंग रे कोबळा बे नवीन निवास भितरे पांड्यान मुर्दाबाद पड़िला। एक कथा आपण देखिछन्ते। नवीन बाबू एबे भी पांड्यान बाबू को घंट घोड़ेबा पछरे, पांड्यान बाबू को समर्थन दबा पछरे त नवीन पट्टनायक व्यक्तिगत स्वार्थ अछि। दलर पांठी जो अछि हजार हजार कोटी टंका ताहा को भलिया बे पांड्यान बाबू को जरिया रे सुरक्षित रहिबो एवं से नवीन निवास रे केमती सुरक्षित रहिबे एवं केंद्र रे थिबा भारतीय जनता पार्टी से तो केउ भली भाव रे बुझामणा ठीक ठाक रहिबो, जुति पाई पांड्यान बाबू एबे भी पांड्यान बाबू को नवीन बाबू एबे भी सुरक्षित अवस्था रखिछन्ते। थोड़े चिंता करंतु, पांड्यान बाबू चाकरी छाड़िले, तांको धर्मपत्नी सुजाता कार्तिकेयन मध्य आईएएस चाकरी छाड़ी दउछन्ती।
कि कोभली भावे से अणनिश्वासी होते चिंता करंतु आईएएस चाकरी सुजाता मैडम छाड़ी दौरान पांड्यान बाबू छाड़ी वर्षक तले छाड़ी कि चाकरी संन्यास राजनीति संन्यास नहीं कि बीके पांड्यान केमिति जीवन बिताउथिबे दर्शकबंधु आपण थरे चिंता करंतु आज पांड्यान बदनाम दर्शकबंधु नवीन का पाई ए नवीन बाबू अनेक लोकों को कांधरे बंदूक फुटेबे और निजे खसी जीवे पूरा दर्शकबंधु 24-25 वर्ष शासन भितर ठीक से ओडिया कही पारुनथुवा नेता होचंदी नवीन पटनायक आपण आज देखंतु मोहन माझी लक्षपति दीदी कॉन्क्लेव रे 25-30 मिनिट अनर्गल हिंदी रे भाषण दौरान टिके भूल ही पारे किंतु कॉन्फिडेंस को देखंतु जने आदिवासी मुख्यमंत्री 25-30 मिनिट मंचो पर हिंदी रे भाषण दबा ये कोई छोटा कथा नुहे दर्शक जो नवीन बाबू कागज देखी कि भाषण दबा भाषण दौरान आज 24 वर्ष वाला मनरु पदे कही पारुना आज भी जदि भुवनेश्वर दिल्ली जावाक पड़ुछि कहार पांड्यान बाबू सहारार आवश्यकता अच्छे बंधु ये बाबू नवीन पट्टनायक आवश्यकता अच्छी पांड्यान बाबू पाखरे जोति पाई पांड्यान बाबू को एबे भी नवीन बाबू पाखरे रखिछन्ति किंतु समाज आगरे सारा ओडिशावासी नजर रे बिजू जनता दल प्रत्येक कर्मकर्ता नजर रे ये होचंते षड्यंत्रकारी यांक पाई दल क्षतिग्रस्त होला विपर्यस्त होला क्षमतारु गला नवीन बाबू दर्शकबंधु पूरा क्लीन चकाचक तांका विरोध किसी अभियोग ना से पुणी एथर भी बिजू जनता दल सभापति होचंते जी चौकी छाड़िबा पाए राजी नुहंती ए बयस रे निजे विरोधी दलर नेतांकर दायित्व लिभेई पारुनांती एवं दलर सभापति दायित्व मध्य लिभेई पारुनांती किंतु दलर सभापति दायित्व तांका हाथ रहइबो एवं विरोधी दल नेतार पदवी मध्य तांका हाथ रहइबो एथरे दर्शक बंधु आपण दायित्व निर्वाह करि परिबे आपण नवीन पट्टनायक को क्लीन चिट देकी भिके पांड्यान को आउ कम से कम बदनाम न करंतु ए नवीन बाबू न चाहिए भिके पांड्यान कुआडे हली पारिबे नाही नवीन बाबू चाहूचंती बोली भिके पांड्यान हलुचंती भिके पांड्यान एबे भी पर्दा पछर रही कि बिजू जनता दल को कंट्रोल करूचंती एबे भी बिजू जनता दलर जहा किछि होची दल भितरे सब किछि निष्पत्ति भिके पांड्यान नौचंती पर्दा पछर रही कि बैकडोर रही कि मोर केवल बीके पांड्यान को आज जन्मदिन अवसर रे मुझे सजेस्ट करी पांड्यान बाबू राजनीति होची एभली एक नीति यदि आपण राजनीति रे आपण को यदि षड्यंत्रकारी रूप दे दिया जीवो आपण जेते चेष्टा कले भी आपण केबे षड्यंत्रकारी से दाग को लिभे पारिबे ना आज भी जदि आपण रास्ता को आसंती लोक आपण को अंगूठी देखेबे बिजू लोक कथा छाड़ू बिजू जनता दल कर्मकर्ता माने आपण को नाक डिबे आज आपण देखंतु आपण को जन्मदिन होउची जदि बिजू जनता दल नेतांकर भक्ति थांता तला आज नवीन निवास रे लाइन लागि थांता आपण को शुभेच्छा जणैया पाई जणैले नाही कारण एबे भी बिजू जनता दल नेतांक नजर रे आपण होचंती अछुआ व्यक्ति सामाजिक बासंद हेचंती आपण जो माने आसुचंती आपण को पाखकू सेमानकर व्यक्तिगत स्वार्थ अछि आपण तांका स्वार्थ को काटिक देखो